Dear students, welcome to Moments Studies Center. This is Learn English Series Part 1. The topic is Sounds of Letters. इस वीडियो में हम A से Z तक बनने वाले साउंड्स के बारे में मालूमात हासिल करेंगे. This video is presented by Muhammad Ghaus G. Momin from Government Urdu Higher Primary School, Pachapur, Taluka Hukkeri, and educational district is Chikkodi. Sounds of letters. Letters मतलब A से Z तक जो हरूफ होते हैं इंग्लिश के उनको लेटर्स कहते हैं. तो उनका साउंड हम उर्दू की मदद से सीखने की कोशिश करेंगे. A इसका साउंड होगा अ. A अ. B इसका साउंड है ब. C क और स. सी की दो आवाजें होती हैं, एक क और दूसरी आवाज स. डी ड. ई ए. ई की आवाज जो है वो जल्दी से अदा होती है ए. एफ फ. जी ग और ज. जिस तरह सी की दो आवाजें हैं, ठीक उसी तरह जी की भी दो आवाजें होती हैं, ग और ज. इस स्लाइड के बाद मैं आपको बताऊंगा कि सी की दो आवाजें किस तरह पहचानना है और जी की दो आवाजें किस तरह पहचानना है. एग्जांपल्स के साथ हम इसको नेक्स्ट स्लाइड में सीखेंगे. एच है. एच की आवाज है. आई ई. आई की आवाज जल्दी से बोलेंगे ई. जे ज. ए क. एल ल. एम म. एन न. ओ. सेम जिस तरह इंग्लिश में हम बोल रहे हैं वही साउंड जो है ओ का साउंड ओ अदा होता है. पी प. क्यू प. आर र. एस स. टी ट. यू सेम यू. वी व. डब्ल्यू व. देखिए वी और डब्ल्यू ये दोनों लेटर्स जो है व की साउंड अदा करते हैं. इन दोनों लेटर से व की आवाज निकलती है. वी और डब्ल्यू दोनों जो है वी की आवाज देते हैं. एक्स एक्स सेम. एक्स की आवाज में कोई चेंज नहीं है. एक्स एक्स. वाई य. वाई की आवाज य होती है. जेड ज. तो प्यारे बच्चों, ए से लेकर जेड तक ये तमाम साउंड्स हमको याद रखने हैं. उर्दू की मदद से आपको बताने की कोशिश की गई है. अगर हम ये साउंड्स को समझेंगे तो हमें इंग्लिश पढ़ने में लिखने में आसानी होगी. तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ. तो यहाँ हम एच मिलाकर कुछ साउंड्स को सीखेंगे, जैसे बी एच भ. भ अगर हमें लिखना है तो बी एच लिखेंगे. सी एच च. सी एच की जो आवाज होती है वो च बनती है. जैसे हमें लिखना है चैट, तो हमें सी एच से शुरू करना पड़ेगा. सी डबल एच ठ. ठ अगर लिखना है तो सी डबल एच लिखना होगा. डी एच ढ भी हो सकता है या ढ भी हो सकता है. जी एच ढ. जे एच ढ. के एच ठ. ई एच ठ. एस एच श. ई एच ठ या ठ हो सकता है. सी के. दोनों लेटर्स मिलाकर क
की आवाज निकलती है, सी के क। अब हम सीखेंगे टू साउंड्स ऑफ सी। सी जो लेटर है वो दो साउंड्स किस तरह देता है। देखिए, इसका पहला साउंड को हम सॉफ्ट साउंड कहते हैं। सी की दो आवाजें मैंने आपको बताई हैं, एक है स और एक है क। तो स जो है वो सॉफ्ट साउंड है और इसका हार्ड साउंड क है। सी, इसकी दो आवाजें, फर्स्ट वन सॉफ्ट साउंड स का स, इसका हार्ड साउंड क। ये दो सी के साउंड्स हैं। अब वो कैसे, हम कैसे पहचानना है, तो उसके लिए यहाँ एक फॉर्मूला है। देखिए, सी के आगे यहाँ पर प्लस का निशान रखा है, प्लस मीन्स आगे। सी के आगे अगर ई आई वाई में से कोई भी एक लेटर हो तो तब हम सी को स पढ़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल सीमेंट, CEMENT। तो यहाँ पर देखिए सी के आगे ई है, ई होने की वजह से सी को स की आवाज से पढ़ना होगा, सीमेंट। CITY सिटी, देखिए सी के आगे आई है तो हम इसको पढ़ेंगे सिटी। CENTERY सेंटर। इसी तरह CIRCLE सर्कल। देखिए सी के बाद यहाँ पर आई होने की वजह से स पढ़ रहे हैं, सर। यहाँ पर क, इस सी को क पढ़ रहे हैं, कल, सर कल। यहाँ क इसलिए बोला जा रहा है कि सी के आगे ई आई वाई में से कोई भी लेटर नहीं है, इसलिए वहां पर हम क बोलेंगे। जहां पर सी के आगे ई आई वाई में से कोई भी एक लेटर हो तो उसको सी पढ़ना होगा। इसी तरह CIR सर, CUS कस, सर कस। यहाँ पर भी देखिए सी के आगे आई होने की वजह से इसको स की आवाज से पढ़ रहे हैं। यहाँ सी के आगे ई आई वाई में से कोई भी नहीं है, कोई दूसरा ही लेटर है, जिसकी वजह से इस सी को हम क पढ़ रहे हैं, सर कस। फिर उसी तरह साइकिल, सी के बाद वाई आया है, वाई, सी के बाद वाई आने से तब भी हम इस सी को स पढ़ेंगे, साई, CLE कल, साइकिल। तो ये हो गए सी के एग्जाम्पल्स जिसमें सॉफ्ट साउंड स इस्तेमाल हुआ है। नेक्स्ट हार्ड साउंड ऑफ सी, जैसे CAR कार, CASE केस, COAT coat, CRY try, TRAC track, TOR track, tractor tractor। टू साउंड्स ऑफ जी। जी की भी दो आवाजें हैं। नंबर वन सॉफ्ट साउंड, सॉफ्ट साउंड में जी की आवाज जे होती है, और सेकेंड वन हार्ड साउंड। तो हार्ड साउंड में जी की आवाज ग होती है। जी सॉफ्ट साउंड, हार्ड साउंड, सॉफ्ट साउंड ज, हार्ड साउंड ग। सेम वही रूल्स यहाँ पर भी फॉलो होता है जो सी के में फॉलो हुआ है। सी के आगे ई आई वाई हो तो हम स पढ़ते हैं। ठीक सेम उसी तरह अगर जी के आगे प्लस का निशान मतलब आगे, जी के आगे अगर ई आई वाई हो तो हम उसको ज पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल सॉफ्ट साउंड ऑफ जी, जेल, GEL जेल। देखिए जी के आगे ई होने की वजह से जेल पढ़ते हैं, इसको गेल नहीं पढ़ते। इसी तरह GIN जिन, GER जोर, जिन जोर। जी के आगे ई होने की वजह, आई होने की वजह से उसको ज पढ़ना है, जिंजर, गिंगर नहीं पढ़ सकते। यहाँ पर आई भी है, यहाँ जी के बाद ई है तो हम पढ़ रहे हैं जिंजर। GYM जिम। आ गए तीनों एग्जाम्पल, जी के बाद ई, जी के बाद आई, जी के बाद वाई। तो यहाँ पर जी के आगे अगर ई आई वाई हो तो ज पढ़ना है, अगर ये हुरूफ नहीं है तो तब हम जी को ग पढ़ना है। इसी तरह MAGIC मैजिक, मैजिक मैजिक।
EAGE age, ENER GYG energy, EGYPT Egypt। तो देखिए यहाँ पर G के आगे EIY होने मौजूद हैं, इसीलिए हम G को सॉफ्ट साउंड J की तरह पढ़ रहे हैं। अब हम देखेंगे G का हार्ड साउंड ऑफ G, GUM गम। तो देखिए यहाँ पर G को हम जम नहीं पढ़ सकते, गम। GATE गेट, GREEN ग्रीन। G के बाद EIY में से कोई भी नहीं है, तब हम G को ग बोल रहे हैं, गम, गेट, ग्रीन। ग्लोब, GLOBE ग्लोब, BAG बैग, GREAT ग्रेट। तो देखिए G के बाद में EIY कोई भी नहीं है, इसीलिए उस वक्त हम G को ग की आवाज से पढ़ेंगे। अगर G के बाद EIY हो तो वहां पर ज की आवाज से पढ़ना होगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड। एक्सेप्शंस, यानी कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जहां पर G के बाद EIY आने के बावजूद भी हम उसको ग पढ़ते हैं, तो हमें ऐसा ही पढ़ना होगा। फॉर एग्जाम्पल गिव, देखिए G के बाद EIY मौजूद है, लेकिन हम इसको जीव नहीं पढ़ते, गिव ऐसा ही पढ़ना होगा। GET गेट, GIRL गर्ल, GIFT गिफ्ट, EIGER टाइगर, BEGIN बिगिन। तो ये जो है एक्सेप्शंस कहलाते हैं, यानी ऐसे भी कुछ वर्ड्स हैं जहां पर G के बाद EIY होने के बावजूद भी हम उस G को ग पढ़ते हैं। तो हमें इसको इस तरह ही प्रैक्टिस करना है। तो आज हमने सीखा है C और G की जो सॉफ्ट और हार्ड साउंड है, तो उसको हम ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब जाकर हम इस पर कमांड हासिल कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपने ये वीडियो देखा तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इस वीडियो को पहुंचाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब और चैनल, लाइक, शेयर एंड